पैरेट की हेल्प करके मैंने उसमें फ्लावर में रख दिया था, ठीक है। ऊपर फ्लावर उसमें रख दिया था, तो भाई आज खाना खाएंगे। तो फाइनली यहाँ पर मेरे पास यहाँ पर एक मैं उससे लेके आऊँ, ठीक है। इससे उसको खाना खाएंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा हमने वो ले लिया है, उसमें बेसन ले लिया है और उसमें आटा ले लिया। वो मैंने यूट्यूब पे देखा था इसको खाना खिलाना चाहिए। फाइनली इसको खाना वगैरह खिलाते हैं। वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल पे आया तो सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर मैंने उसको हाथ में पकड़ लिया पैरेट को और यहाँ पर इसको भर लेते हैं, ठीक है। फाइनली ये फंस चुकी है और अब इसको थोड़ा सा खिलाना स्टार्ट करते हैं। लाइक जरूर से कर देना और वीडियो मज़ा आया तो, और चैनल पे नया तो सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।